किसी ने बहुत सुंदर बात कही है कि जब अच्छा करके भी दुख मिले तब निभाने का शौक छोड़ देना चाहिए, क्योंकि हर इंसान आपकी कदर करे ये जरूरी नहीं होता। कुछ लोग सिर्फ तब तक अपने होते हैं जब तक उनका मतलब पूरा हो रहा हो, और जब उनका मतलब खत्म होता है तब वो आपको भी भूल जाते हैं। इसलिए हर जगह खुद को साबित करना बंद करो। जो लोग सच में अपने होते हैं वो आपकी खामोशी भी समझ लेते हैं।